वर्तमान बड़ खबर काल बैशाखी आणव सामान्य अस्वस्ति कहीं आगामी 3 घंटा पर्यंत ओडिशार एसबु जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कला भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। चलतु जाना ओडिशा उपरे कौन रही यार प्रभाव क्यों क्यों राज्य को सतर्क जारी कर संपर्क में संपूर्ण अपडेट जानने चाहूँगे भिडियो को शेष पर्यंत देखूँ। जदिव आपण मैंने नुआ भिड देखुं पूर्व आम चैनल के सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को दबाई दिंतु। बदलिला पाणीपाग कहीं आगामी 3 घंटा मध्य घूर्णिझड़ और वर्षा नहीं सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। सेहीपरि राजधानी भुवनेश्वर में 43.2 डिग्री तापमात्रा पर काल बैशाखी वर्षा और काल बैशाखी आणव सामान्य आश्वस्ति। यह सहित आगामी 3 घंटा किछि जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा नहीं सतर्क कराई भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। सेहीपरि से जिला गुड़िक होउछि रायगड़ा, गंजाम, कटक, खोर्धा, पुरी, बरगड़, नयागढ़ जिला को वर्षा नहीं सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। सेहीपरि ग्रीष्म लहरी पर वर्तमान राजधानी विभिन्न स्थान में कोहला पाग सांग को झिपिझिपि वर्षा लगी रही। दिन में प्रबल गरम गुलमुली पर अपराह्न काल बैशाखी वर्षा आनी सामान्य आश्वस्ति।